दोस्तों ये देखिए टाटा 900 गाड़ी हमारे पास आई है और ये बुरी तरीके से डैमेज हो गई है। इस देखिए ये गाड़ी गाड़ी ने आई है पलटा खा हमारे दिया पास है। डेंटिंग के लिए। ये गाड़ी पलट गई और थी ये गाड़ी पहाड़ में। पलट गई है, और जो ये टाटा देख 900 सकते है, हैं आप। अब ये रिपेयरिंग के इस लिए गाड़ी हमारे का काम पास आई होना है। है हमारे पास मैं बोल रहा हूँ हसीन और इसका डेंट। हम ये पूरा और केबिन ये आई है हमारे पास डेंटिंग के लिए। डेंटिंग देखिए करेंगे। छत भी बैंड है, बोनट भी बैंड है और इसकी ये साइडों में भी गाड़ी ने पलटा मार दिया है सब इसमें। कुछ बैंड हो चुका है। देख सकते हैं आप।